वालेकुम वेलकम टू माय चैनल मसालेदार मंजिल विद अलीशा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भंडी कबाब की रेसिपी आप इसको किसी भी क्वन पे बना सकते हैं या फिर आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में बना के दे सकते हैं चले आइए रेसिपी स्टार्ट कर इस बहुत कम चिकन से आप बहुत ज़्यादा जो है इसको बना के तैयार कर सकते हैं मैंने तकरीबन हाफ के जी के पास पास चिकन है वो लिया है उसको अच्छे से वॉश कर लिया था इसमें कैप्सिकम हाफ डाली है प्याज लहसुन अदरक हरी मिर्चें अपने स्पाइस के हिसाब से और ब्रेड स्लाइस डाल दिए मैंने अनियन का क्योंकि पानी रिमूव वगैरह नहीं किया तो ब्रेड डाल दूंगी उससे बेहतरीन किस्म के वो जो एक्स्ट्रा पानी होगा उसको सोप कर लेगा स्पाइसेस ऐड किए कैप्शन में मिल जाएंगे बेसिक से स्पाइसेस हैं हर घर में मौजूद होते हैं चिकन पाउडर ये ऑप्शनल है आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं इसमें जो है वो मैंने दर, हर धनिया शामिल कर दी है पुदीना भी इसमें शामिल करना था पुदीना नहीं था मेरे पास हरी चटनी पड़ी थी बनी हुई मैंने वो दो चम्मच इसमें शामिल कर दी हैं और साथ में देसी घी इसमें शामिल कर दूँगी ताकि जो हमारे कबाब है वो अच्छे से सॉफ्ट जूसी बने उसमें क्योंकि जो है वो चिकन में जो चर्बी वगैरह इतनी नहीं होती है इसलिए मैंने घी का कोई ना कोई अल्टरनेट होता है तो टेंशन लेने वाली ज़रूरत बात नहीं होती है चीज़ों को जो है स्मूथली हैंडल करना पड़ता है ये देखें बेहतरीन किस्म का जो मैंने इसको है मिक्स कीमा कर लिया है इसका सारे स्पाइसेस भी अच्छे से आप देख सकते हैं ज़रा भी इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं है जो प्याज का पानी भी जो थोड़ा बहुत रिमूव हुआ था वो ब्रेड डालने की वजह से ये बेहतरीन किस्म का जो हमारा बैटर है वो बनकर रेडी हो चुका है अब मैं इसके मैक्सिमम जितने आप चाहते हैं मिनी ज़्यादा मिनी कबाब चाहते हैं तो आप इसको अपने हिसाब साइज एडजस्ट कर सकते हैं मैंने छोटा चम्मच लिए है पहले हाथों को अच्छी तरह जो है वो घी या ऑयल लगा लूँगी ताकि हाथों से चिपके नहीं और चम्मच को भी जिसकी मदद से बनाना है मैंने छोटे चम्मच का हिसाब रखा है आप मयूरे में वाले स्पून हो वो भी ले सकते हैं वो लेकर उसके बाद इसको प्राउंड शेप दे दिए ये देख सकते हैं बेहतरीन किस्म के बच्चों को बहुत पसंद आते हैं आप उनको लंच बॉक्स में बना के दे सकते हैं इनकी ग्रेवी बनाकर आप इसकी कढ़ाई भी बना सकते हैं ये देखें तकरीबन आधा किलो से थोड़ा सा कम चिकन था और ये देख सकते हैं कितने ज़्यादा हमारे जो है वो कबाब बनकर तैयार हो चुके हैं आप इसको जब कीमा बनाया था उस टाइम पे अगर आपको स्मोक स्मोकी फ्लेवर पसंद है तो स्मोक भी दे सकते हैं कोयले की मैंने नहीं दी है ये ऑप्शनल है अगर आप चाहते हैं रेस्टोरेंट स्टाइल आपको बिल्कुल फ्लेवर वैसा आए तो आप जो है कोयले की स्मोक दे दीजिएगा हर किसी तो इसके बाद मैंने दो पैन में ऑयल डाले हैं उसके बाद इनको एडजस्ट कर लिए सारे बाबों को हल्का ध्यान से कीजिएगा तो पहले एक साइड से अच्छे से कुक करूँगी आप जो है हाफ डन करके इसको फ्रीज भी कर सकते हैं जब दिल किया जब बच्चों को लंच बॉक्स बना के देना हुआ तो आप इसको निकालिएगा और उनको दे दीजिएगा वो बहुत इन शाला इंजॉय करेंगे इसको इस रेसिपी को बहुत मज़े के ये बनकर तैयार होते हैं अगर बच्चों के लिए बना रही हैं तो स्पाइस लेवल थोड़ा कम रखिएगा ब्लैक पेपर और वन जो है वो हरी मिर्च इनफ होती है कि बच्चे ज़्यादा स्पाइस नहीं पसंद करते एक साइड से कुक करने के बाद दूसरी साइड से भी अच्छे से कुक कर लूँगी इसमें बहुत कम ऑयल में देख सकते हैं आप बेहतरीन किस्म का एक साइड से गोल्डन सा कलर आ चुका है आप इसको जरूर ट्राई की, ट्राई कीजिएगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी बहुत यूनिक रेसिपी है मैंने इसको आप इसको कोई किसी ओकेजन वगैरह पे बना रहे हैं गेस्ट वगैरह के लिए तो बेहतरीन रेसिपी है स्टार्टर के तौर पर इसमें मैंने जो है वो जो कट की हुई प्याज कैप्सिकम और जो है टमाटर शामिल कर दिए हल्का सा नमक स्प्रिंकल किया ऊपर से और ब्लैक पेपर तो इसको मैं जो है टॉस कर लूँगी अच्छे से बेहतरीन किस्म की जो है हमारी यूनिक सी आप इसका चेक कर सकते हैं कितनी ये अटम्प्ट रेसिपी लग सकती है आप इसको इस मेन कोर्स में भी रख सकते हैं इन आपके गेस्ट भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे और बच्चे भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे आप ग्रेवी बनाना चाहती हैं तो कढ़ाई में इसकी जो है वो ग्रेवी बना के इसको बंटी कबाब कढ़ाई भी बना सकती हैं बहुत यूनिक रेसिपी है बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है और इसका साइज जो है आप सारे घर वाले इसको ही इंजॉय कर सकते हैं कोई मसला नहीं है सबके लिए इन ये बेहतरीन सबको बहुत ही पसंद आएगी रेसिपी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप मज़ीद आपके लिए इजी इजी रेसिपी लेकर आती रहूँगी कोशिश करती हूँ आपकी कुकिंग को जितना इजी कर सको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह हाफिज़